शोल्डर में एक क्लिक होती है, कभी कभी एक कैचिंग सेंसेशन होती है। लोग सोचते हैं मसल टाइट है, थोड़ा स्ट्रेच करो, ठीक हो जाएगा। नहीं होता, क्योंकि ये मसल का प्रॉब्लम नहीं है। शोल्डर जॉइंट में एक सील होती है जिसे लेब्रम कहते हैं। यह सील बॉल को सॉकेट में परफेक्टली लॉक करके रखती है। जब यह सील ब्रेक हो जाती है, बॉल सॉकेट में प्रॉपरली नहीं बैठती, वो स्लाइटली स्लिप करती है। वो क्लिक जो आप सुन रहे हो, वो साउंड है जॉइंट के स्लिप करने की। और ये सिर्फ एनोइंग नहीं है, हर स्लिप कार्टिलेज को वेयर करती है, स्लोली, साइलेंटली। ईयर्स में ये अर्ली आर्थराइटिस बन जाती है। अगर ये अर्ली स्टेज में पकड़ा जाए तो एक मिनिमली इन्वेजिव प्रोसीजर से जॉइंट को टाइटन किया जा सकता है। इसे इंटरनल ब्रेस टेक्निक कहते हैं। कोई बड़ा कट नहीं, कोई बड़ी सर्जरी नहीं, जॉइंट की सील वापस रिस्टोर होती है और स्टेबिलिटी आ जाती है। जो क्लिक आप इग्नोर कर रहे हैं वो जॉइंट की वेयरिंग है। जितना ज्यादा वेट करोगे उतना ज्यादा डैमेज होगा। शोल्डर क्लिक या कैचिंग सेंसेशन है तो एक बार स्पेशलिस्ट से जरूर मिलिए।